हेलो दोस्तों, कभी ना कभी आपको छींक तो आई होगी। दोस्तों, क्या आपको पता है कि छींक की स्पीड 150 किलोमीटर पर आवर होती है। तो ज़रा सोचिए, इतनी ज़्यादा स्पीड होने के बावजूद जब हम छींक को रोकते हैं तो हमारे ऊपर कितना बड़ा परिणाम होता होगा। तो दोस्तों, इससे हमारी ईयर ड्रम तक फट सकती है और हमारे आई के कैपिलरीज तक टूट सकते हैं। दोस्तों, क्या ये आपको अमेजिंग फैक्ट पहले पता था? अगर नहीं पता था तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब भी कर देना। एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का लाइक और शेयर ठोक दीजिए। पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा।